नमस्कार, मैं हूं प्रशांत सिंह चौहान और आप देख रहे हैं अलार्म इंडिया न्यूज। जनपद में बढ़ती हुई पशु चोरी को रोकने के लिए एटा पुलिस द्वारा शातिर पशु चोरों के विरुद्ध कड़ी कार्रवाई की गई है। जनपद एटा की थाना कोतवाली देहात पुलिस द्वारा 6 शातिर पशु चोरों को गिरफ्तार किया गया है, जिनके कब्जे से 3 चोरी की भैंसों सहित नाजायज असला भी बरामद किया गया है। पकड़े गए शातिर चोरों के विरुद्ध पुलिस द्वारा कानूनी कार्रवाई की जा रही है। कोतवाली देहात क्षेत्र की थानाध्यक्ष और उनकी टीम ने अच्छी सफलता पाई है। भैंस चोर गिरोह जिसके 6 सदस्य अरेस्ट हुए। रात में भैंस चोरी की घटना को अंजाम देके जा रहे थे, जिसमें 2 भैंसें और उनका बच्चा बरामद हुआ है। पुलिस जब रोकने की कोशिश की तो उन्होंने पुलिस का फायर भी किया था, लेकिन थानाध्यक्ष की टीम ने सक्रियता दिखाते हुए उनको अरेस्ट किया है और उनके पास से फायर किए गए तमंचे और कारतूस बरामद हुए। भैंस बरामद भी हुई है। एक अच्छा गिरोह है जो इस एरिया में काम कर रहा है, इसकी पूछताछ चल रही है और अग्रिम करेगा। अभी सब्सक्राइब करें हमारे YouTube चैनल अलार्म इंडिया न्यूज़ को और देश व दुनिया से जुड़ी खबरों को पाने के लिए प्रेस करें बेल आइकन को।